और हमारी टीम निकल चुकी है स्ट्रीट डॉग को दूध पिलाने। लुके हुए छुपे हुए है क्या ख्याल बावरे। अभी हमारा फर्स्ट स्पॉट पे दूध पिला के हो गया है। अभी हम जा रहे हैं सेकंड स्पॉट। हम अपने सेकंड स्पॉट पे पहुंच चुके हैं और हमारी महादेव फाउंडेशन टीम हम तुम तलाशे बगीचों में फुर्सत बगीचाओं में चल भटक लेना बाबरे।